नंबर 1, कूड़ेदान में थैला लगाते समय उसे ऊपर से चढ़ाओ, फिर एक बार अंदर की ओर दबा दो। नंबर 2, बोतल को काटकर उसे बड़े डिब्बे के मुंह पर चढ़ा दो, इससे तरल पदार्थ डालते समय कुछ भी नहीं गिरेगा। नंबर 3, कपड़ों के हैंगर पर एक रबर बैंड बांध दो, उस पर और हैंगर टांग सकते हो। नंबर 4, बोतल का ढक्कन खो गया है, एक गुब्बारा बोतल के अंदर धकेलो, फिर उसे मुंह पर खींचकर चढ़ा दो, अंदर का तरल नहीं गिरेगा। नंबर 5, दरवाजा खोलते समय अगर चाबी अंदर टूट जाए तो ग्लू स्टिक को गर्म करके नरम कर लो, उसे की होल पर दबाओ, ठंडा होने के बाद चाबी को आसानी से बाहर खींच सकते